हम इस वक्त तो मौजूद है अचलपुर महिला व बाल रुग्णालय में तो हमारे साथ यहाँ पे क्रांति सर अधीक्षक यहाँ पे मौजूद है आज जो साफ सफाई का जो अभियान चलाया तो किस तरीके से चलाया और उसके पीछे मुहिम चलाई गई साफ सफाई की अभियान चलाया गया तो इसके पीछे आपका क्या उद्देश्य है ये जो स्वच्छता की जो मुहिम चालू हुई है ये हमारे मंत्री महोदय की एक संकल्पना थी कि जिसके अंदर उन्होंने कहा स्वच्छता ये अपने को हर स्तर पे जरूरी है तो ये हर महीने का पहला शनिवार जो रहता है कि यहाँ पे हर गवर्नमेंट के संस्था में स्वच्छता करना जरूरी रहता है उनके दिए वाले रूटीन टाइम टेबल के हिसाब से भी लेकिन ऐसे कुछ दिनों से ऑब्जर्व उनको इसमें सर्वे में समझ में आया कि कुछ थोड़ी सी यहाँ पे ढिलाई हो रही थी शिथिलता हो रही थी तो उन लोगों ने अभी इसके बारे में ये कहा है कि अभी ये सुंदर माजा दवाखाना एक संकल्पना निकाली है ये सप्ताह है जिसमें कि 20 छः 2024 से 27 छः 2024 के बीच में हर आरोग्य संस्था के अंदर ये स्वच्छता मुहिम यहाँ पे हम ये कर रहे हैं उसमें रवा रहे हैं कि जिसके अंदर अपने को लोक प्रतिनिधि के माध्यम से और हॉस्पिटल के पूरे स्टाफ के माध्यम से यहाँ पे हॉस्पिटल में हम श्रमदान दे रहे हैं उसके बारे में लोगों को जन कर रहे हैं स्वच्छता क्यों जरूरी है और स्वच्छता के वजह से अपना परिसर अगर स्वच्छ रहेगा तो हमारी सेहत जो है वो अच्छी रहेगी इस बारे में लोगों को जानकारी भी दी है और स्वच्छता के बारे में हमारे कर्मचारियों को भी हमने शपथ दिलाई है आज आपने आपके कर्मचारियों के साथ में भी साफ़ सफाई अभियान किया है एक अध्यक्ष होने के बावजूद आप खुद एक साफ सफाई अभियान चलाए तो इसको आप किस नज़रिए से देखते नहीं ये जरूरी है अगर कोई भी टीम का अगर लीडर कैप्टन कैप्टन खुद परफॉर्म करेगा तो पूरी टीम परफॉर्म करेंगी हमारी जैसा कि हमारा अभी वर्ल्ड कप चालू है उसके अंदर रोहित शर्मा वो खुद परफॉर्म कर रहा है इसलिए टीम भी पूरी अच्छी कर रही है तो जब तक हम खुद फील्ड पे नहीं उतरेंगे अगर जब देखेंगे काम करने वाले क्लास फोर वर्कर को लगेगा क्लास वन अधिकारी अगर अपना झाड़ू खराटा हाथ में ले सकता है तो बाकी के भी लोगों को उसके अंदर जोश आएगा और देखने वाले जो पेशेंट के रिलेटिव रहते हैं वो भी इसके अंदर सहभाग ले सकते हैं यहाँ पे काम भी जो हो रहा है अभी तो आपके माध्यम से काफी लोग यहाँ पे अभी खुश नजर आ रहे हैं भाई काम तो अच्छा करने का हम पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं लोगों का भी उसके अंदर सहयोग सा, मिल रहा है आप लोग हैं और बाकी भी पत्रकार जो भी बंधु अपने हैं और बाकी के यहाँ के जो हमारे समाज सेवक लोग हैं जो राजनी लोग हैं इन सब लोगों का और हॉस्पिटल के कर्मचारियों की मेहनत है इसके पीछे सर यहाँ पे तो कॉपरेट करते हैं लेकिन कुछ लोगों की नाराजगी भी आती है कि आप कुछ काम उसमें ढीलापन दिखता है तो उसको आप क्या कहना चाहेंगे तो यहाँ पे कैसा है कि पेशेंट लोड इतना ज्यादा है और मैन पावर कम रहने की वजह से अभी जितना कोशिश है यहाँ का स्टाफ ये करने का कोशिश करता है लेकिन फिर भी कैसा रहता है कि हर तरह से 100 परसेंट गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर सेटिस्फेक्शन करने के लिए क्या है कि उतना मैन पावर और बाकी की भी चीज़ों को अपने को रिसोर्स मिलना चाहिए तो वो कोशिश करेंगे हम की उसको और बेहतर करने का कोशिश करेंगे एक जो गरीब लोग आते हैं तो उनके लिए ब्लड की बहुत परेशानी होती है तो उसके लिए आप क्या करेंगे आगे ब्लड के लिए हमने तो एक बाहर के ब्लड बैंक है एम किया है इनसे वर्मा के सर के साथ एम किया है और दूसरा ये है कि दूसरी एक ब्लड बैंक आई है उनके भी साथ अपनी बातचीत चालू है तो लेकिन हमने यहाँ पे जो एच है उसके अंदर 200 सौ ब्लड बेड का जो हॉस्पिटल हो रहा है उसके अंदर ब्लड बैंक ऑलरेडी सेंशन हो चुकी है लेकिन उसको टाइम लगेगा यहाँ पे ब्लड स्टोरेज यूनिट है तो अपने यहाँ पे जो डीडी सर आए थे उनके माध्यम से ये वहाँ के जो बी टीओ अमरावती के उनको ये कहा गया है कि ब्लड स्टोरेज यूनिट में ज्यादा से ज्यादा अचलपुर के लिए ब्लड अवेलेबल रखा के रही सर और उन्होंने भी अपने से वायदा किया है कि अपन जितना कैंप लेंगे उतनी बोतल ये अचलपुर के नाम से वो रिजर्व रखेंगे काफी आपका स्टाफ भी जो है तो काफी एक्टिव नजर आ रहा है नहीं सब लोगों में अभी काम करने की चाहत तो पहले से ही थी कि लेकिन कुछ वजह से वो लोग जो रहते कि प्रेशर या अंडर प्रेशर काम कर रहे थे शायद तो अभी तो लेकिन खुल के सब लोग अच्छे से काम कर रहे हैं इतने नाम तो नहीं आएंगे मुझे लेकिन जैसे अपने ऋतिकेश उनाले सर है और भी अपने अधिकारी सभी है लेकिन उनको आप क्या कहना चाहेंगे मैं इनको मैं यही कहना चाहूंगा कि ये बहुत डेडिकेटेड लोग हैं जो कि टाइडे सिस्टर हैं जो कि अब रिटायरमेंट के उनके एक डेढ़ साल रह गया रहे लेकिन आज भी जोश उनका पहले दिन के ड्यूटी तो के ऐसा है ऋषिकेश ये जो डायटिशियन है वो अपना काम करते हुए हॉस्पिटल का मैक्सिमम काम वो करते हैं हमारे अग्रवाल सर है जो की आर बोल के यहाँ पे अपने एस में ज्वाइन हुए इनके मैडम गायनेकोलॉजिस्ट है ये लोग चाहे तो खुद का प्राइवेट प्रैक्टिस चालू कर सकते थे ये कोई परमानेंट लोग नहीं है फिर भी कॉन्ट्रेक्चुअल पे है लेकिन वो एक गवर्नमेंट में सेवा देना हेतु और यहाँ का मेरघाट का जो आदिवासी लोगों का उन्होंने ये देखा है तकलीफ इस वजह से वो गवर्नमेंट में अटैच है सेवा के इस तो ये विजय सिरसमकर सर क्लास वन एनेस्थेटिक्स अपने पास ज्वाइन हुए जो की परमनी से आए हैं ये चाहते तो उधर ही ट्रांसफर करवा के ले सकते थे लेकिन इन लोगों को क्या है कि एक सारे लोगों को पेशेंट के बारे में सहानुभूति है इसलिए ये लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं और एक लोगों की समस्या ये भी सामने आई है कि जो सोनोग्राफी है तो बाहर से कराते हैं तो उनका लोगों को जैसा दिक्कतें आ रही है तो उनका कहना ही आता है की यहाँ पे हुए तो बहुत अच्छी बात उसके लिए भी कोशिश जारू है अपन ने एक डॉक्टर रावत सर के जो लड़के हैं उनके साथ एम किया है लेकिन अभी वो फिलहाल में अवेलेबल नहीं है जब वो आएंगे तो अपने पास सोनोग्राफी मशीन दो है लेकिन एक तो सील करके रखी है और एक अभी अपन ने इमरजेंसी में निकालते हैं लेकिन डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं रहने की वजह से वो नहीं चलती है तो अपन ने बाहर तीन लोगों के साथ ए किया है कि मतलब कि अपने पेशेंट को पैसे नहीं लगेंगे सोनोग्राफी के लिए जो की वर्मा सर है साजन वर्मा एक नीचे सर बोल के एक नए चालू आए हैं उनका भी है और एक रावत सर है तो ऐसे तीन लोगों का अपने पास सोनोग्राफी सेंटर का है लेकिन अपने अपन ये कोशिश कर रहे हैं कि रेडियोलॉजिस्ट खुद यहाँ पे आके बैठे और पेशेंट को वहां तक भी जाने का तकलीफ ना हो वो भी शायद से एक दो तो महीने में हो जाएगा ये साथ तो डॉक्टर विजय सिरसम सर है यहाँ पे मौजूद सर पहले तो आपका ट्वेंटी फोर में बहुत बहुत स्वागत है थैंक यू आपने यहाँ पे बुलाया इसलिए आपका धन्यवाद बोलिए सर आज जो मुहिम चलाई गई अपने क्रांति सरते 99 सरते 40 सिस्टर थे सभी आपका स्टॉप था तो आप जो मुहिम चला रहे हैं तो क्या कहना चाहेंगे आप इस मुहिम के बारे में नहीं ये तो मुहिम एक महीना सात दिन के लिए चलाने से ज्यादा अच्छा है कि आपने साल भर ये चलाना चाहिए स्वच्छ माझा दवाखाना ये जो मुहिम शासन ने शुरू की है ये साल भर चलाना चाहिए इसके वजह से क्या होगा अपना स्वच्छता रहेगी तो आरोग्य अच्छा रहेगा और उसके वजह से अपन बीमार कम गिरेंगे तो फिर अपना उसमें बहुत फायदा है एक तो आर्थिक नुकसान भी नहीं होगा और मानसिक भी प्रॉब्लम नहीं होगा पर तो तो भी ध्यान रखना चाहिए बहुत बहुत रखना चाहिए और उसमें खाली हॉस्पिटल के कर्मचारी या हॉस्पिटल का स्टाफ बोल के नहीं तो हर इसने अपना दवाखाना बोले तो घर है इस तरह से उसको संभाल के उसके तरफ से पेशेंट रहा उसके रिलेटिव रहे तो उन्होंने भी अपना कचरा जो है वो कूड़ादानी में डालना चाहिए अपनी साफ सफाई रखनी चाहिए हमारे साथ ऊनाल सर ये सब मौजूद है सर आज जो मुहिम चलाई गई साफ सफाई मुहिम तो क्या कहना चाहेंगे देखिए हमारे अभी मुहिम का मुहिम तो हर साल हमारे यहाँ पर छुरी रहती है पर हमारे यहाँ पर अभी आपने दिखाऊंगा आप बाकी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाइए आपको समझता है यहाँ पर जब भी पेशेंट आते हैं तो पेशेंट खुद होके बोलते कि हमें ऐसा नहीं लगता है कि हम हॉस्पिटल में आए हमें ऐसा लगता है हम घर पर ही हैं उनको हम उतनी सुविधा देते है सिस्टर इस वक्त मौजूद है इंचार्ज आज जो मुहिम चलाई गई महिला बाल रुग्णालय कार्यरत हॉस्पिटल में मैं परिचारिका करके एक स्टाफ नर्स हूँ देखा जाए तो 20 से 27 ये डेट में स्वच्छता तो मुहिम हाँ रावली के लिए तर मला असं वाटतं की आमच्या हॉस्पिटलमध्ये प्रत्येक दिवशी ही स्वच्छता झालेली आहे आणि तुम्ही बघितलेलंच आहे आणि सर्व लोक बघताय लोकप्रतिनिधीसुद्धा याच्यामध्ये इन्वॉल्ड होते आणि खूप चांगल्या प्रकारे आमच्या इथे स्वच्छता होते आणि विशेष म्हटलं म्हणजे आमच्या इथे सर्व स्पेशलिस्ट आहे ते सुद्धा त्याच्यामध्ये इन्वॉल्ड होतात आणि जस जसं जसे सर्क्युलर येतात त्या त्याप्रमाणे आम्ही स्वच्छता करून देतो हां सुधारणा झालेली आहे पण एकच मला असं वाटतं की जे स्टाफ आहे स्टाफ जर जास्तीत जास्त वाढवला गेला तर अजून चांगल्या प्रकारे आम्ही सेवा देऊ शकतो हे चांगलं कुठं ना कुठं स्टाफ इथं कमी आहे मॅन पॉवर आमच्या इथे कमी आहे परंतु असं वाटतं की गव्हर्नमेंटला एकच निवेदन पाठवा की आमच्या इथे जास्तीत जास्त स्टाफ देण्यात यावा कारण दफरीन आणि अचलपूर हॉस्पिटल महिला बाल रुग्ण इक्वेलंट सारखंच आहे ओपीडी आयपीडी शस्त्रक्रिया तर तिथे भरपूर स्टाफ आहे आणि आमच्या इथे फार कमी स्टाफ आहे आणि आम्हाला आता माहित पडलेलं आहे का तुम्हाला अवॉर्ड पण भेटलेला आहे तर त्याच्या विषयामध्ये काही सांगता सा? मला असं वाटतं की माझ्या सर्व्हिसला तीस वर्ष झालेली आहेत आणि हा अवॉर्ड मला काफी वर्षा अगोदर मिळायला पाहिजे होता परंतु दुःख असं वाटतं की मला सरांनी माझे सर क्रांती सर आहेत त्यांनी मला समजून घेतलं की खरंच ह्या अवॉर्डच्या लायक आहेत आणि प्रत्येक जण असतो असं म्हणायचं नाही मला परंतु माझी निवड त्यामध्ये करून दिलेली आहे फार मला भाग्य वाटतं ह्या गोष्टीचं मी तुम्हाला सांगते मला चर्चा झालीच पाहिजे मला हे नथिंग मला असं कधीच वाटत नाही की माझी चर्चा व्हावी फक्त मला असं वाटतं की मी माझ्या नेहमी खालच्या लोकांना बघते की ते कामाला जातात आणि देवानी मला इतकी चांगली खुर्ची दिलेली आहे इतका मोठा स्टाफ आहे इतका मोठा हॉस्पिटलमध्ये ड्युटी करते आहे मी मला हेच भाकी वाटत मला चर्चेशी काहीच संबंध नाही आणि तुमचा रिटायरमेंट वरही टाइम आलेला आहे <laughs> हा खरच ना मला दुःख पण वाटतं आणि मला खूप आनंद पण वाटतं दुःख याचं वाटतं की माझा स्टाफ इतका कलिग इतका जवळचा आहे आणि इतकं माझ्यावर मी हॉस्पिटलला तर डिवोटेड आहेच परंतु माझा प्रत्येक कर्मचारी हा मला खूप लाईक करतो आणि मी त्यांना पण लाईक करते हे एक मला दुःख वाटते की मी त्यांना सोडून जाणार परंतु मला एक आनंद असं वाटतं की माझ्या सर्व्हिसची तीस वर्ष मी हॉस्पिटलला समर्पित होते घरचे लोक माझ्यासमोर बोलत होते की तुला हॉस्पिटलच आहे का आणि खरोखर सांगताना मी घराचा रस्ता विसरलेली होते आणि आहे पण सध्या आणि मला आनंद वाटतो मी रिटायर पण होणार आणि एक आ, भाग्य म्हणावं की मी अगदी चांगल्या प्रकारे मी रिटायर्ड होणार आणि अचलपूर वासियांना काय देते अचलपूर वासियांना की ह्या हॉस्पिटलला प्रायव्हेटच्या पेक्षा आपल्या हॉस्पिटलला सगळ्या सुविधा आहेत आणि त्यांनी उपभोग घ्यावा इथे फ्रीमध्ये प्रत्येक ओपीडी कार्ड पासून आपल्या इथं फ्री आहे त्यांनी नक्कीच इथला लाभ घ्यावा आणि मनाबा इथं शिजर जास्त होतात काय सांग तुम्ही नाही असं लोकांनी असं समजू नये कारण हा रेफरल सेंटर आहे इथून सगळं इथे खूप सारे तालुके आहेत जसं अंजनगाव आहे चिखलदरा आहे धारणी आहे सगळं धामणगाव आहे सगळे इथे येतात आणि ते सिलेक्टेड पेशंट इथे रेफर केल्या गेल्यानंतर इथे चार चार पाच पाच गायनेकॉलॉजिस्ट आहे आणि तिथून ते ऑपरेशन केल्या जाते असं नाही हे आलेन सीजर केलं ही गलत त्यांची हे आहे गलत फॅमिली आहे त्यांनी दूर करावी